दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी मुर्गी का नाम द जर्सी जायंट था। द जर्सी जायंट का जन्म 19वीं सेंचुरी में अमेरिका में हुआ था। उसका नाम जर्सी इसलिए रखा गया था क्योंकि उसका जन्म अमेरिका के न्यू जर्सी नामक एक शहर में हुआ था। इसे जॉन और थॉमस ब्लैक इन्होंने बनाया था। इसे इसलिए बनाया गया था ताकि देश में कम हो रही टर्की नाम के पक्षी को बचाया जा सके और मांसाहारी लोगों के आहार में कमी भी ना हो सके। द जर्सी जायंट को 3 अलग अलग पक्षियों को संक्रमित कर बनवाया गया था, जिनका नाम ब्लैक जावास, ब्लैक लैंगशांस और डार्क ब्रह्मास था। सन 1922 में जर्सी जायंट को अमेरिका के पोल्ट्री एसोसिएशन में मुख्य दर्जा दिया गया था। यह मुर्गी दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी मुर्गी थी। दुनिया की तमाम मुर्गियों के मुकाबले ये बड़ी जल्दी से विकसित होने की क्षमता रखती थी। द जर्सी जायंट दुनिया की सबसे ताकतवर मुर्गी भी थी और दुनिया की ये बेहद अनोखी मुर्गी का अस्तित्व सन 1950 में समाप्त हो गया। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो जरूर से इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आने वाली हमारी सभी वीडियोस आप देख सकेंगे।